आजा लाकू। क्या हो गया, सुबह सुबह चिल्ला रहे हो? अरे मेरी चप्पल मिलने नहीं, कहाँ गई? हमें क्या पता, वही होगी। अरे नहीं मिल रही इसलिए पूछ रहा हूँ ना, जल्दी बताओ मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है। अच्छा भैया लगता है आपकी चप्पल चोरी हो गई है। क्या? कौन चुरा सकता है मेरी चप्पल? पता नहीं भैया, पर मैं एक आदमी को जानता हूँ, वो आपकी चप्पल ढूंढने में अपनी मदद करेगा। क्या? जल्दी बुलाओ उसको। हाँ भैया, ये है वो आदमी। हाँ भाई साहब देखो ना, वही मेरे घर के सामने से चप्पल चुरा के ले गया। तुम टेंशन मत लो, अपन तुम्हारी चप्पल ढूंढेगा। अरे भैया उसका फोन आया था, चप्पल नहीं मिली। क्या? अब क्या करे छोटे? भैया अपन एक काम करते हैं, पेपर में इश्तिहार दे देते हैं। हाँ छोटे, ये ले तू अभी जा। हाँ देवर जी, अपन वो पोस्टर भी छपवा देते हैं। हाँ भाभी, और उस पर इनाम भी लिख देंगे। हाँ, जो भी ये चप्पल ढूंढ के लाएगा उसको 5000 रुपए ना। 5000 कुछ ज्यादा नहीं हो गया? अरे तुमको चप्पल चाहिए कि नहीं? हाँ चाहिए ना। तो फिर दे दो पैसे देवर जी को। हाँ ये ले छोटे, पूरे पैसे। छोटे मिल गई चप्पल? हैं, नहीं भैया, तो फिर 32 क्यों दिखा रहा है? वो मैंने पेपर में इश्तिहार भी दे दिया और 2000 पोस्टर भी छपवा दिए। ए जी, हाँ मुझे याद है, मैं झाड़ू लगा रही थी ना, तो मैंने आपकी चप्पल सीढ़ियों के नीचे रख दी थी। अरे पागल औरत, तेरे चक्कर में 100 रुपए की चप्पल के पीछे 10,000 चले तो गए। पागल मैं नहीं, पागल आप हो। 10,000 रुपए लगाए, उससे अच्छा नई चप्पल ले आते। भैया बात तो सही है। तो साले तूने भी पहले क्यों नहीं बताया? भैया वो 10,000 में से 2000 तो मैं ही खा गया ना। तेरी तो